ओ नो, ये देखो ये क्या। ओ नो, ये तो डोरेमोन दबा पड़ा है। चलो इसको निकालते हैं, इसकी मदद करते हैं। ओ आओ, ये देखो इसकी मदद। चलो यहाँ रख दिया हमने, डोरेमोन को यहाँ रख दिया। ओ ये क्या, ये तो बेबी पड़ा हुआ है और इसका कैप अलग पड़ा हुआ है। चलो इसको उठाते हैं ऐसे करके, चलो बैठा दो। और इसका कैप यहाँ पर लगाएंगे, चलो इसके सर पर। ये देखो इसका कैप हमने सर पर लगा दिया है। वेरी नाइस, बहुत बढ़िया। चलो चलो चैनल को सब्सक्राइब करो। चलो सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करो। और ये देखो, ये बेबी को हम यहाँ पर बिठाएंगे। ये देखो ये बस कितनी प्यारी बस है, हमारी बस बहुत अच्छी है। ये देखो, ओ नो, चलो सीधे चलो भाई, ऐसे करके चलो इस बस पर बैठ कर जा रहा है। ये देखो बस में बैठ कर के जा रहा है ये हमारा बेबी, बहुत बढ़िया। वेरी नाइस, वेरी गुड। ये देखो, ओ नो नो नो, तू भाई यहाँ पर आ जा। चलो भाई, यहाँ को हमने बस पुम कर दी है। ओ नो नो नो, गिर गया ये तो। चलो ओ नो, ये क्या है, ये देखो ये बहुत बुरा हो गया है, ये तो एक्सीडेंट हो गया है। और छोटे वाले ट्रक को इसने दबा लिया है बड़े वाले ट्रक ने। चलो भाई इसकी मदद करनी पड़ेगी। चलो भाई, ये जेसीबी है, जेसीबी मदद करेगी। चलो इसे हटाओ, हटाओ जल्दी से। ऐसे ही हटा दो जल्दी, बहुत बढ़िया। चलो इसकी मदद करो। ऐसे करके इसको निकाल लिया है, बहुत बढ़िया। ये तो निकल गया है। वेरी नाइस, ये देखो, वाह है। ये देखो, चलो इसको यहाँ, इसको इधर से पुम कर देते हैं, बहुत बढ़िया। ये इधर को पुम हो गया है, ये वाला ट्रक ऐसे करके पुम कर दिया, बहुत बढ़िया। ये देखो, अब ये वाला जो ट्रक है, छोटा वाला ट्रक, हम इसको करेंगे लोड, बहुत बढ़िया। ये देखो है, ये ऐसे करके रखेंगे, ऐसे करके रख दिया भाई। चलो अब जल्दी जल्दी इसको लोड कर दो, बहुत बढ़िया। लोड करो, जल्दी से लोड करो। ये ऐसे जेसीबी के खोमचे से लोड कर रहे हैं। वेरी गुड, वेरी नाइस। चलो भाई लोड हो गया है ये तो, बहुत बढ़िया। ये है, अब इसको अभी लोड नहीं हुआ है, चलो अब लोड हो गया है। चलो जल्दी लेकर के चलो इसको, बहुत बढ़िया। ऐसे करके पुम करो भाई, पुम करो, जल्दी जल्दी पुम करो, बहुत बढ़िया। वेरी नाइस। चलो वीडियो को लाइक कर दो। ये अब आगे देखो। ओ नो, ये क्या है, ये तो ट्रेन को इन्होंने बंदी बना लिया है। ट्रेन पर ये क्या हो रहा है, ट्रेन पर इन्होंने हमला कर दिया है। ओ नो, इनकी तो मदद करनी पड़ेगी। चलो स्पाइडरमैन मदद करो, बहुत बढ़िया। चलो यहाँ को आ जाओ, चलो। ये देखो, ओ ये तो उल्टी हो गई है, ट्रेन के पहिए ऊपर हो गए हैं। ओ नो, चलो इनको मारो, मारो, बहुत बढ़िया। ऐसे ही मारो, ऐसे ही मारो। अरे ये हट नहीं रहा है, ये तो बहुत मक्कार है। ये देखो, बहुत बढ़िया। ऐसे करके मार दो, ऐसे हटाओ इनको, बहुत बढ़िया। ये हट गए हैं। चलो ओ नो, देखो अलग अलग पड़े हैं। चलो भाई, ट्रेन को ठीक कर दिया आपने, बहुत बढ़िया। चलो थैंक यू मदद करने के लिए। ये देखो स्पाइडरमैन, हमारी मदद की हमारी ट्रेन की, बहुत बढ़िया। चलो थैंक यू। यहाँ तुम रहो बस। ये देखो, ओ नो, चलो ये ट्रेन चल रही है, वाह। ये देखो अब बंदी से हट गई है, ट्रेन चल रही है। वेरी नाइस, ये देखो बहुत बढ़िया। जब सीधी पटरी हो गई है, ये देखो सीधी ट्रेन का डिब्बा हो गया, बहुत बढ़िया। ओ नो, ये क्या, ये तो बेबी बैठे हुए हैं, दो दो ट्रेन की पटरियों पर बैठे हैं। चलो भाई इनको मिल्क पिलाते हैं। ये देखो मिल्क पी रहा है, ये भी भूखा है, इसको भी मिल्क पिलाओ। ये देखो ये देखो, ये तो डोल का घर है और ये इन बच्चों का घर है, बहुत बढ़िया गाइस। ये देखो, चलो इसके ऊपर बैठाते हैं, बहुत बढ़िया। ओ नो नो नो, सीधा हो जा भाई, सीधा हो जा, ऐसे करके बैठ जा, चल, बहुत बढ़िया। ऐसे ही बैठे रहो तुम। ओ नो, ये वाला भी, ये बहुत बढ़िया, यहाँ पर रखो इसको भी, बहुत बढ़िया। चलो यहाँ पर बैठे रहो, इनको बैठा दिया है हमने। चलो भाई, अब क्या है, ये चलो इनकी दूध पीने वाली डिब्बी भी यहाँ पर रख दो, ये बोनी यहाँ पर रख दिए, बहुत बढ़िया। ये देखो, वाह, ये देखो, इनको भी इनके घर पर ऊपर रखना पड़ेगा। चलो इनको भी ऊपर बैठाएंगे, बहुत बढ़िया। इसका तो हाथ टेढ़ा हो गया है, चलो सीधा हाथ कर दिया है, बहुत बढ़िया। चलो छोटी वाली बेबी को, बेबी नहीं है, डोल है ये तो, डोल को यहाँ पर रख दिया। वाह, कितनी प्यारी लग रही है, बहुत ब्यूटीफुल है ये तो, ये वाली भी ब्यूटीफुल है। चलो तुमको भी यहाँ पर रख दिया, बहुत बढ़िया। ये देखो, चलो क्लैपिंग करो, तालियां बजाओ, बहुत बढ़िया। ये देखो कितनी प्यारी लग रही है, ये तो बहुत प्यारी लग रही है। ये देखो होम कितना प्यारा है हमारा। ओ नो, ये क्या है, ये देखो, ये तो कबूतर है और ये कबूतर ऐसे करके क्यों थे। चलो भाई इनकी मदद करो। चलो भाई इसको भी बैठाओ। ये तो लेटे पड़े थे दोनों कबूतर, बहुत बढ़िया। ये देखो दोनों कबूतर ऐसे करके बैठ गए हैं, बहुत बढ़िया। ये चलो इनको पेड़ पे होना चाहिए, चलो पेड़ पे बैठा दो। बहुत बढ़िया, वाह। ये देखो ये वाला भी पेड़ पर है, चलो इसको भी पेड़ पे बैठाओ, बहुत बढ़िया। चलो अगली वीडियो में मिलते हैं, जब तक अपना ख्याल रखें, बाय।